आज हम जिस मेडिसिन के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है मॉन्टियर एलसी। इसमें जो कंटेंट होते हैं वो मॉन्टिलोक्लास्ट और लियोसिट्रिजन का कॉम्बिनेशन होता है, जो एलर्जी, खांसी, रनिंग नोज, जुकाम, सर्दी इसमें काम आती है। इसको 24 घंटे में एक टैबलेट आप ले सकते हैं। अस्थमैटिक, एलर्जिक, खांसी सब में काम आएगी।